नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल एसके ऑटो रिपेयर में। तो आज हमारे पास में है पल्सर 220F और कस्टमर का कहना है कि इसका सेल्फ जो है आवाज कर रहा है। पहले आपको सेल्फ की आवाज सुना देता हूँ मैं। तो आपने सुनी होगी जो फसर फसर की जो आवाज आ रही है, इसमें खच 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 की आवाज आ रही है। इस चीज को रिपेयर करने के लिए कस्टमर बोल रहे हैं। तो गाइस जैसे भैया ने आपको आवाज़ सुनाई हमारे मैग्नेटिक की, तो हमारा वन वे यहाँ से खुलेगा। तो आप बता दूं मैं, तो इस साइड का वन वे चेक कर देंगे और कैसा है, उसके बाद से वन वे की आवाज़ सही करेंगे। तो गाइस हमारे वन वे भी खुल चुका, आप देख सकते हो। अब इसका वन वे चेक करेंगे तो कैसा है। तो अभी ये आ गया हमारा मैग्नेट का बाहर, देख सकते हो आप। तो अभी खोलते हैं 14 नंबर के। तो 14 नंबर वाला आपको खोलना पड़ेगा। ये खुल गया हमारा बोल्ट। और ऐसे तो मैग्नेट बाहर आने वाला नहीं है। सर तो इसकी होती है उल्टी चूड़ी, तो सीधी तो नहीं होती। आपको पहले ही बता दूं मैं, जो बंदे से खोलना चाहेगा तो उल्टी चूड़ी से ही खोले। तो सीधी खोलेगा तो चूड़ी खराब हो सकती है। ये हो गया हमारा टाइट। तो ये आ चुका हमारा मैग्नेट बाहर और ये हमारा वन वे। अभी करते इसकी आवाज साइलेंट कर दो। देखो सर, 2 मिनट में करेता पप्पू भाई। ये आ चुका हमारा मैग्नेट बाहर। वन वे बाहर निकालने के लिए हमें चाहिए कि 5 के लिए। देखो आप, 1 2 3 बोल्ट खोलने पड़ेंगे वाले। तो इसमें फॉल्ट मिल चुका है, या ना हमारे वन वे में ना हमारे मैग्नेट में। तो हमारा फॉल्ट है ये देख सकते हो आप। इतनी प्ले बहुत ज्यादा आवाज कर रही है चीज। तो अभी खोलते हैं, इसको कर दे चेंज। स्टॉप। ये है गाइस जो आवाज कर रहा है सेल्फ में। तो जो आपको इसमें गियर की प्ले वगैरह दिख रही थी वो सब हमने रिपेयर कर दिया। और जो मेन हमें फॉल्ट मिला है, इसका जो फॉल्ट मिला है हमारे को मिला है सेल्फ वाली मोटर पे। उसके कार्बन आवाज कर रहे थे, तो वो भी भैया ने रिपेयर कर दिए हैं। और करंट इसकी ये गार्डर वगैरह बिठा करके मैग्नेट वगैरह पूरी फिट करके फिर उसके बाद में आपको इसकी आवाज़ सुनाएंगे। तो बाकी आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हो और चैनल इन्फॉर्मेटिव लग रही हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब अवर यूट्यूब चैनल एसके ऑटो रिपेयर, रिवाइव योर राइट। तो ये रही बाइक की ओरिजिनल आवाज़ कार्बन वगैरह पूरे फिक्स करने के बाद में। और आपको अच्छी लगी हमारी वीडियोस तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब अवर यूट्यूब चैनल।